तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज किस गाड़ी का सत्यानाश होने वाला है। मुझे तो लग रहा शायद यही वो गाड़ी है जिसका आज सत्यानाश होने वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले और बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। और इस गाड़ी का आज सत्यानाश हो गया है।